Hello students, now in this video we'll continue thermodynamics further. So first thing that we'll do is we'll try to find out work done during adiabatic process. Now when I say adiabatic process, what is adiabatic process? For adiabatic process, we know that P into V raised to gamma is basically constant. So I can write that P initial into V initial raised to gamma, this is equal to P final into V final raised to gamma, this is equal to P into V raised to gamma at any point of time. So this is always constant. Okay. Now if you want to find out the work done, we know that the formula for work done is given by integral of P into dV, where V varies from V initial to V final. Now in this case, P and V both are variable. Ab dono ko simultaneously integrate nahi kar sakte. To aapko P ko V ke terms mein likhna hoga. So P ko V ke terms mein hum log kaise likh sakte hai? So P can be written as V final. I can write this as P initial V initial raised to gamma upon V raised to gamma into dV. मैंने P को बस कैसे दिखा, this into this divided by this. Now P initial V initial raised to gamma ये constant है, ये बाहर निकल के आ जाएंगे. अच्छा, what you will have is V initial to V final, ये V raised to minus gamma into dV. This is what we'll have. अब इसको integrate करते हैं, इसको integrate करोगे तो हमें क्या मिलेगा? P initial V initial raised to gamma. Now V raised to minus gamma, इसका integral होगा V raised to minus gamma plus 1 upon minus gamma plus 1. This varies from V initial to V final. Now in this case, if I take minus sign outside, तो ये हो जाएगा P initial V initial raised to gamma minus gamma plus 1, this can be written as gamma minus 1, and ye denominator mein chala jayega, to this will be V raised to gamma minus 1 varies from V initial to V final, right? Uske baad isko aur hume simplify karte jana. So I write this as P initial V initial raised to gamma upon gamma minus 1, this is equal to, we'll put the limits, 1 upon V final raised to gamma minus 1 minus V initial raised to gamma minus 1. Now what we'll get from this is, ab ye minus sign andar deke jaunga, and ye pure term ko bhi I'm taking it in. So I'll get this as 1 upon gamma minus 1. So this will be P initial V initial raised to gamma. Minus sign andar deke jaoge to ye plus ho jayega. Gamma minus 1 minus P initial V initial raised to gamma upon V final raised to gamma minus 1. So this would now become equal to ye V initial raised to gamma upon V initial raised to gamma minus 1. So this will become equal to P initial V initial. ये गामा माइनस 1 करोगे तो बस V इनिशियल बच जाएगा माइनस. नाउ आई नो दैट P इनिशियल V इनिशियल रेज टू गामा, दिस कैन बी रिटन एज P फाइनल V फाइनल रेज टू गामा, ये दोनों क्योंकि इक्वल है. सो लेट मी राइट दैट ओवर हियर. सो दिस विल बी P फाइनल V फाइनल रेज टू गामा डिवाइडेड बाय V फाइनल रेज टू गामा माइनस 1. This will become equal to gamma minus 1 P initial V initial minus P final V final. So this is the work done. This is basically the work done during adiabatic process. You have to remember this. P initial V initial minus P final V final upon gamma minus 1. This can also be written as PV is equal to NRT. So NRT initial
माइनस एन आर टी फाइनल डिवाइडेड बाय गामा माइनस वन। सो हैव टू रिमेंबर दिस, दिस इज वर्क डन ड्यूरिंग एडियाबेटिक प्रोसेस। Now when I say adiabatic process, Q is equal to 0, correct? Now if Q is equal to 0, हमें पता है Q is equal to delta U plus W. If Q is equal to 0, this will become delta U plus W. So delta U is equal to minus W. Correct? Now work done आपको यहाँ से मिल जाएगा, तो delta U would be negative, minus of this. ना हमें ये पता है ड्यूरिंग एक्सपांशन, व्हेन आई राइट ड्यूरिंग एक्सपांशन वर्क डन इज पॉजिटिव, सो देयरफॉर डेल्टा यू विल बी इक्वल टू माइनस इनटू प्लस, दैट इज नेगेटिव। सो इस केस में आई कैन राइट देयरफॉर इंटरनल एनर्जी डिक्रीजेस, इंटरनल एनर्जी डिक्रीजेस ड्यूरिंग एडियाबेटिक एक्सपांशन। नाउ इंटरनल एनर्जी डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब टेम्परेचर इज डिक्रीजिंग, सो विच मीन्स कूलिंग इज टेकिंग प्लेस। सो यू हैव टू रिमेंबर दिस, ड्यूरिंग एडियाबेटिक एक्सपांशन कूलिंग टेक्स प्लेस। ओके, सिमिलरली ड्यूरिंग एडियाबेटिक कॉन्ट्रैक्शन हीटिंग टेक्स प्लेस, वो जो सिस्टम होता है उसकी इंटरनल एनर्जी जो है वो इंक्रीज हो जाती है। नाउ हाउ डू यू नो कि प्रोसेस एडियाबैटिक है या नहीं है? इधर आपको क्वेश्चन में दिया होगा एडियाबैटिक प्रोसेस होगा, तो आप लिखोगे पी वी रेज टू गामा इज कॉन्स्टेंट, या फिर दे विल गिव यू द प्रोसेस इज फास्ट, इट्स अ सडन प्रोसेस। सो व्हेन आई से सडन प्रोसेस, सडन मतलब हीट एक्सचेंज के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है। सो वेन एवर यू सी एनी प्रोसेस इज कैरिड आउट सडनली, आप उसको मान के चल सकते हो कि इट्स एन एडियाबेटिक प्रोसेस। ठीक है, अच्छा अब अलग अलग और केसेस देखते हैं। मान लो फ्री एक्सपांशन है, फ्री एक्सपांशन क्या होता है? फ्री एक्सपांशन के दौरान आपका एक्सटर्नल प्रेशर जीरो होता है, कोई अपोजिशन फोर्स होता ही नहीं है। सो ऐसे केस में आपका वर्क डन जो होता है दैट इज इक्वल टू जीरो। ओके, हम लोगों ने ये केमिस्ट्री में भी पढ़ा हुआ है, इफ ड्यूरिंग फ्री एक्सपांशन इफ द एक्सटर्नल प्रेशर इज जीरो, देर इज नो अपोजिंग फोर्स, उस केस में वर्क डन बाय द गैस इज जीरो। ओके, नाउ कई बार ऐसा कुछ होगा, ओके जैसे यू हैव अ पिस्टन एंड इसके ऊपर हम लोगों ने वेट्स रखे हुए हैं, सो द कम्बाइंड वेट, द कम्बाइंड मास ऑफ द पिस्टन एंड दीज वेट्स, लेट्स से इट इज इक्वल टू एम। सो बेसिकली इनका जो कम्बाइंड फोर्स जो लग रहा है यहाँ पे दैट इज एम जी, अच्छा प्लस एटमोसफेयरिक प्रेशर भी तो लग ही रहा है। सो इन दिस केस वेन यू डू इंटीग्रल ऑफ पी डी वी, जब आप वर्क डन इस तरह से फाइंड आउट करते हो, तो यहाँ पे प्रेशर वुड बी इक्वल टू प्रेशर बिकॉज ऑफ दिस पार्ट प्लस प्रेशर बिकॉज ऑफ दिस पार्ट, सो ये हो जाएगा पी एटमोसफियर प्लस एम जी बाय ए, यू पुट दैट ओवर हियर। ओके, नाउ कई बार ऐसा होगा कि प्रोसेस आइसोबारिक है। नाउ आइसोबारिक प्रोसेस मान लो आप कोई भी प्रोसेस जब ओपन एटमोसफियर में कैरी आउट करते हो, तो आप जब ओपन एटमॉस्फियर में कैरी आउट करते हो तो प्रेशर हमेशा वन एटमॉस्फियर ही होता है, सो यहाँ पे प्रेशर इज ऑलवेज कांस्टेंट। सो ड्यूरिंग आइसोबारिक प्रोसेस वर्क डन कितना होगा? वर्क डन विल बी इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ पी इंटू डी वी, अब पी तो कांस्टेंट है तो ये इंटीग्रल ऑफ डी वी, सो दिस विल बिकम पी इंटू वी फाइनल माइनस वी इनिशियल। So I can write work done in this case is P into delta V.
नाउ यूजिंग दिस हम लोग सी पी इज इक्वल टू सी वी प्लस आर ये डेराइव कर सकते हैं. हमें पता है क्यू इज इक्वल टू डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू. ना यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है तो आप क्यू को लिख सकते हो एन इंटू सी पी इंटू डेल्टा टी. डेल्टा यू तो हमेशा दिखा जाता है एन इंटू सी वी इंटू डेल्टा टी प्लस योर वर्क डन इज पी इंटू डेल्टा वी. नाउ दिस इज एन सी पी डेल्टा टी, दिस इज एन सी वी डेल्टा टी, पी पी डेल्टा वी. पी वी इज इक्वल टू एन आर टी, सो पी डेल्टा वी कैन बी रिटन एज एन आर डेल्टा टी. एन और डेल्टा टी कट हो जाएगा तो आपका सी पी वुड बी इक्वल टू सी वी प्लस आर. ये इस तरह से भी प्रूव होता है. ठीक है, फाइन. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू फाइंड आउट द वर्क डन. अब कई बार ऐसा होगा कि मान लो इस तरह का कुछ सेटअप है. यू हैव अ पिस्टन, यू हैव अ गैस ओवर हियर. ओके, नाउ जब ये गैस वर्क करता है, व्हेन द गैस डज द वर्क, इट इज डूइंग द वर्क अगेंस्ट द स्प्रिंग फोर्स. मान लो गैस इस पिस्टन को ये साइड पे पुश करता है तो ये जो आपकी स्प्रिंग है ये कंप्रेस होगी. सो इन दिस केस आई कैन फाइंड आउट वर्क डन बाय द गैस इज इक्वल टू द एनर्जी स्टोर्ड इन द स्प्रिंग, दैट इज इक्वल टू हाफ के एक्स स्क्वायर. सो बेसिकली अलग अलग सिचुएशंस में वर्क डन जो है वो अलग अलग तरह से फाइंड आउट किया जाएगा. आपको बस यही देखना है कि ये जो गैस वर्क कर रहा है ये कितने एक्सटर्नल प्रेशर इस पे. बेसिकली टू डू दिस वर्क एक्सटर्नल फोर्स या एक्सटर्नल अपोजिशन कितना लग रहा है, जैसे यहाँ पे स्प्रिंग के वजह से लग रहा है तो गैस जो भी वर्क करेगा दैट विल गो एंड कंप्रेस द स्प्रिंग एंड ये स्प्रिंग में एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगी, दैट इज इक्वल टू हाफ के एक्स स्क्वायर. ठीक है, सो नाउ वी हैव सीन डिफरेंट केसेस इन विच यू हैड टू फाइंड आउट द वर्क डन. ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग सीधा क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे. विल डू लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस नाउ जिससे आपको ये समझ में आएगा कि इन सारी चीज़ों को यूज कैसे करना है. सो लेट्स से द फर्स्ट क्वेश्चन इज, लेट मी टेक फर्स्ट एग्जाम्पल. आपको ये दिया हुआ है यू हैव वन मोल ऑफ आइडियल गैस, ओके, एंड जिसका एडियाबेटिक एक्सपोनेंट या फिर सी पी अपॉन सी वी इज गिवन टू यू एज गैमा. फाइन, नाउ इट अंडरगोज अ प्रोसेस इन विच वॉल्यूम एंड टेम्परेचर आर रिलेटेड टू ईच अदर दिस वे. वॉल्यूम इज इक्वल टू अल्फा बाय टी. आपको ये फाइंड आउट करना है हीट रिक्वायर्ड टू इंक्रीज द टेम्परेचर बाय डेल्टा टी. दिस इज वॉट यू हैव टू फाइंड आउट, यू हैव टू फाइंड आउट. नाउ हीट रिक्वायर्ड टू इंक्रीज द टेम्परेचर, सो हीट इज सिंपली इक्वल टू एन इंटू सी इंटू डेल्टा टी, वेयर सी इज योर मोलार हीट कैपेसिटी. अब सी जो है हम लोगों ने कल देखा था, सी को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था, सी इज इक्वल टू सी वी प्लस आर अपॉन वन माइनस एक्स. दिस वॉज द फॉर्मूला, राइट, कल हम लोगों ने ये डेराइव किया था. अब आपको एक्स फाइंड आउट करना है. नाउ हाउ विल यू फाइंड आउट एक्स, एक्स क्या होता था, बेसिकली हम लोग किसी भी प्रोसेस को ऐसे देख सकते ना, पी वी रेज टू एक्स इज कॉन्स्टेंट, तो एक्स वॉज बेसिकली द पावर ऑफ वी. तो अब आपको इस प्रोसेस को इस फॉर्म में लिखना है. अब हमें ये पता है कि वी इज इक्वल टू अल्फा बाय टी, सो वी इंटू टी इज इक्वल टू अल्फा. अब आपको टेम्परेचर को एलिमिनेट करना है और आपको प्रेशर को लेके आना है, तो आप टेम्परेचर को कैसे लिख सकते हो, एन आर, सॉरी, टेम्परेचर कैन बी रिटन एज पी वी अपॉन एन आर, दिस बिकम्स इक्वल टू अल्फा. सो नाउ इफ यू सी इन दिस केस दिस विल बिकम इक्वल टू पी इंटू वी स्क्वायर इज इक्वल टू एन इंटू आर इंटू अल्फा. नाउ यू कैन सी दैट नंबर ऑफ मोल्स चेंज नहीं हो रहा है, आर कॉन्स्टेंट है, अल्फा कॉन्स्टेंट है, तो आपका राइट हैंड साइड जो है दैट इज अ कॉन्स्टेंट. सो दिस वुड बिकम इक्वल टू पी इंटू वी स्क्वायर इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट के.
सो इन दिस केस आप अगर जो इसको इसके साथ कंपेयर करोगे तो आपको एक्स की जो वैल्यू है दैट विल बी इक्वल टू टू। सो आपको समझ में आया हमने क्या किया, ये जो रिलेशनशिप दी थी इसको हम लोगों ने इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया एंड वी फाउंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स, ताकि जैसे ही आपको एक्स मिल जाएगा आप एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो आपको सी की वैल्यू मिल जाएगी। सो सी इज इक्वल टू, सी वी का फॉर्मूला क्या होता है हम लोगों ने केमिस्ट्री में भी पढ़ा हुआ है, सी वी कैन बी रिटन एज आर अपॉन गामा माइनस वन, दिस इज इक्वल टू प्लस आर वन माइनस एक्स की वैल्यू है टू, सो वन माइनस टू, सो दिस इज आर वन अपॉन गामा माइनस वन, वन अपॉन माइनस वन दिस इज माइनस वन, सो दिस विल नाउ बिकम इक्वल टू आर इंटू टू माइनस गामा डिवाइडेड बाय गामा माइनस वन। नाउ वंस यू हैव द वैल्यू ऑफ सी, अब ये यहाँ पे पुट कर दो, तो एन की वैल्यू वन है, सी की वैल्यू ये है इंटू डेल्टा टी, दिस वुड बी योर आंसर। ठीक है, फाइन, विल गो ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। सो नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज यू हैव वॉल्यूम वी, यू हैव प्रेशर पी ओवर हियर, पी वी ग्राफ इस तरह से है, सो ए इज योर स्टार्टिंग पॉइंट, बी इज योर फाइनल स्टेट। अब ए से बी जाने के दो पाथ्स हम लोग कंसिडर कर रहे हैं, एक पाथ वन एक पाथ टू। आपको ये फाइंड आउट करना है कि कौन से पाथ में मोलार हीट कैपेसिटी ज़्यादा होगी, कौन से केस में सी ज़्यादा होगा, सो सी वन एंड सी टू आपको इन दोनों को कंपेयर करना है। ना हमें पता है कि आई कैन राइट डी क्यू एज एन इंटू सी इंटू डी टी, सो डेल्टा क्यू आपको सी चाहिए ना, तो डेल्टा क्यू इज नथिंग बट एन इंटू डेल्टा टी, दिस इज इक्वल टू सी। ठीक है, नाउ आप यहां से जब यहां पे जा रहे हो तो टी इनिशियल डेट से टी आया है, टी फाइनल इज टी एफ, तो आप यहां से यहां पे जाओगे तो भी आपका डेल्टा टी होगा टी फाइनल माइनस टी इनिशियल, आप यहां से यहां पे जाओगे तो भी आपका डेल्टा टी टी फाइनल माइनस टी इनिशियल होगा, तो दिस इज कॉन्स्टेंट, नंबर ऑफ मोल्स आर कॉन्स्टेंट, सो नाउ आई कैन से दैट सी इज डायरेक्टली प्रपोर्शनल टू डेल्टा क्यू। सो जिस भी प्रोसेस में ज़्यादा हीट सप्लाइड होगी उस प्रोसेस में सी की वैल्यू ज़्यादा होगी। नाउ फॉर प्रोसेस ए हमें पता है क्यू कैन बी रिटन एज डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। नाउ इफ यू सी इन बोथ द केसेस योर इनिशियल स्टेट इज सेम, योर फाइनल स्टेट इज सेम, सो डेल्टा यू विल बी सेम इन बोथ केसेस। सो बेसिकली अब जो आपका डेल्टा क्यू होगा वो बस वर्क डन पे डिपेंडेंट करेगा, सो जिस भी प्रोसेस में वर्क डन विल बी मोर डेल्टा क्यू वुड बी मोर। नाउ वी नो दैट इन द प्रोसेस वन, आप जब वन प्रोसेस देखते हो तो वर्क डन इज दिस एंटायर एरिया, बट वेन यू लुक एट प्रोसेस टू वर्क डन जो होगा बस इसके नीचे वाला एरिया होगा, सो ऑब्वियसली वर्क डन ड्यूरिंग प्रोसेस वन इज ग्रेटर देन वर्क डन ड्यूरिंग प्रोसेस टू। सो इफ वर्क डन इज मोर ये ज्यादा होगा, आप वैसे ही ऐड कर रहे हो, सो इफ दिस इज मोर देयरफॉर डेल्टा क्यू इज मोर, करेक्ट। अच्छा मोर एवर ये एक्सपांशन वर्क है ना, तो ये वो पॉजिटिव ही होगा, बिकॉज ये पॉजिटिव ही होगा सो डेल्टा क्यू वुड बी मोर इन द फर्स्ट केस एंड लेस इन द सेकेंड केस, सो डेल्टा क्यू वन इज मोर, सो इफ डेल्टा क्यू वन इज मोर सी वन वुड बी मोर, सो देयरफॉर आई कैन राइट सी वन इज मोर। सो हीट कैपेसिटी ड्यूरिंग प्रोसेस वन इज मोर देन हीट कैपेसिटी ड्यूरिंग प्रोसेस टू। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हीट कैपेसिटी इज गिवन टू यू एज अल्फा बाई टी, सो हीट कैपेसिटी इज डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर वेर अल्फा इज कॉन्स्टेंट। आपको दिया हुआ है इनिशियल टेम्परेचर इज टी नॉट, फाइनल टेम्परेचर इज एन टाइम्स टी नॉट, नंबर ऑफ मोल्स इज गिवन टू यू एज वन। ओके, एंड आपको इस केस में यू हैव टू फाइंड आउट द वर्क डन जब आपका टेम्परेचर टी नॉट से नीटा टाइम्स टी नॉट हो रहा है, सो वर्क डन आप कैसे निकालोगे,
सो इसके लिए दो तरीके हैं, इधर आप पीडीवी यूज करो एंड सब कुछ टेम्परेचर के टर्म्स में कन्वर्ट कर दो, या फिर दूसरा तरीका मोलार हीट कैपेसिटी आपको दी है ना, आपको सी की वैल्यू दी हुई है, तो हम लोगों को पता है कि क्यू इज इक्वल टू डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू, सो वर्क डन इज इक्वल टू क्यू माइनस डेल्टा यू, लेट मी कॉल दिस एज इक्वेशन वन। सो इस इक्वेशन में पहले हम लोग क्यू फाइंड आउट करेंगे, डेल्टा यू फाइंड आउट करेंगे और फिर ये वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देंगे। सो हाउ डू यू फाइंड आउट क्यू? क्यू इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ एन इंटू सी इंटू डी टी, वेर टेम्परेचर वेरीज फ्रॉम टी इनिशियल टू टी फाइनल। दिस वुड बी इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स इज वन, सी की वैल्यू है अल्फा बाय टी इंटू डी टी, टेम्परेचर वेरीज फ्रॉम टी नॉट टू टी नॉट। अच्छा अल्फा ये लॉन टी हो जाएगा, आप लिमिट्स पुट करोगे तो यू गेट दिस, करेक्ट? सो दिस इज द हीट सप्लाइड, लेट्स कॉल इट टू। अब डेल्टा यू चाहिए आपको, सो डेल्टा यू वुड बी इक्वल टू, हमें पता है डेल्टा यू हमेशा होता है एन सी वी डेल्टा टी, सो एन इज वन। अच्छा सी वी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, सिंस सी वी इज नॉट गिवन टू यू, आप सी वी को आर अपॉन गामा माइनस वन लिख सकते हो इंटू डेल्टा टी, डेल्टा टी वुड बी टी फाइनल माइनस टी इनिशियल माइनस टी नॉट, टी नॉट बाहर निकालोगे तो आर टी नॉट गामा माइनस वन, दिस इज माई इक्वेशन थ्री। सो अब आपको वर्क डन अगर जो फाइंड आउट करना हो तो इट विल बी दिस माइनस दिस, ठीक है? वी विल स्टॉप दिस वीडियो ओवर हियर, इन द नेक्स्ट वीडियो आई रिकॉर्ड फ्यू मोर क्वेश्चंस सो दैट यू विल अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट बेटर। थैंक यू।